रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जन्नत में वो लोग जाएंगे जिनके दिल चिड़िया की तरह नरम होंगे। वाह वाह। तो ये जो सेंसिटिव लोग होते हैं ना, ये लोगों की बातों को ना उसके ऊपर बड़ा रिएक्ट कर जाते हैं। तो इन सब के लिए, सुनने वालों के लिए हजरत अली करम वजह का फरमान है कि 3 लोग हमेशा परेशान रहेंगे, वफादार, मददगार और दिल के साफ। तो मैं उनको कहता हूँ ये परेशानी मुबारक हो, ये तोहफा है अल्लाह की तरफ से, वाह वाह। लेकिन उसको अपने ऊपर हावी नहीं होने देना।